जिंदगी कभी दुख, कभी सुख, कभी भलाई, कभी बुराई, कभी सम्मान, कभी अपमान। समय एक जैसा कभी नहीं रहता। देखा होगा आप लोगों ने, जो हमारे बड़े बूढ़े लोग बैठे हैं, इन्हें ज्यादा अनुभव होगा अपनी जिंदगी में। जिन लोगों के घरों में सुबह का भोजन करने के बाद शाम का इंतजाम नहीं था, आज उन लोगों के घरों में देखो तो दौलत से भंडार भरे हुए हैं। और इन लोगों को ये नहीं पता था कि मेरे घर में पैसा कितना है। आज उनके घरों में कभी देखना तो चूल्हे भी नहीं जल रहे हैं, मांगे भीख नहीं मिल रही है। और जिन लोगों को अपने शरीर की ताकत के ऊपर घमंड था, कभी किसी दूसरे को घास नहीं डाली, ऐसी ऐसी बीमारी लगी जो चार पांच से उठ के खड़े भी नहीं हो पाते। वक्त एक जैसा कभी नहीं रहता। कभी रजाई से बड़ा प्रेम होता है और कभी रजाई से घृणा हो जाती है। कभी रजाई में तीन तीन आदमी घुस जाते, चौथे की गुंजाइश बनी रहती है, कभी रजाई को दूर फेंकते। वक्त एक जैसा कभी नहीं रहता। देखो समय देखो, एक कवि ये कहता है कि सदा दिन एक से किसी के न गुजरते देखे, इंसान दुनिया पे चढ़ते उतरते देखे। एक कवि ये बता रहा है, करते थे न्याय दूसरों का जो जज बनकर, करते थे न्याय दूसरों का जो जज बनकर, कोई कटघरे में खड़े देखे। करते थे इलाज दूसरों का जो डॉक्टर बनकर, वही हॉस्पिटल में पड़े देखे। समय एक दिन रावण ने सब दिशा जीत नहीं, एक दिन दसम शीशा पड़े रहे रन में, एक दिन श्याम सुंदर भाग गए आधी, और एक दिन कंस को पछाड़ दो छेड़ा। अब मान सकी अरे बात कहूँ क्या, सूर्य के तीन पन्ना होते दिन। और एक दिन पिता जले मर
काशी